اوان جی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لندن اج نہ اوتاکن میں طالب تمارن آدیسی اتھی ویا مڑھیوں منہ مارن جے جیو کے جیارن سے لاہوتی لڈے ویا بھلارے بٹ دھنی جے بھلارے بیت سا مجھے آواز مسافر ریڈیو وائس آف سندھ لندن تا تھی دنیا جی کنڈ کڑچ تائیں جتے جتے بدھجے پیو انہوں سبنی مہربانن کے سکھ بھریو سلام شال قبول پوے سندھی بولی جے منفرد لیکھک منیر احمد مانک جی یاد میں خاص پروگرام کھڑی آؤں وہاں جی خدمت میں حاضر حبیب لغاری مانک اصل میں سندھی ادب جو مانک بے ہو سنسا اصل نالو منیر احمد ہو 5 مارچ 1943 میں نوشر فیروز میں جنم ورتائیں مانک جی تعلیم ایم اے ایم ایڈ ایل ایل بی ہوئی منیر احمد مانک سوکھا متھے کہانیوں کچھ ناول ناوریٹ لکھیا سنس چھپل کتابن میں کہان جو کتاب حویلی جا راز لڑندر نسل رنج پڑاڈا پاتال میں بغاوت چھ انعام کہانیوں شامل ہیں پیٹ گزرل شروع میں استاد تھو پوئے کلارکی صافت آخر میں وکالت بھی کیائی مانک سندھ جو یگانو لیکھک ہے جنکہ شاید نام نہاد باشعور پن گاروں ڈیندا ہن ہن پنجے لکھنن میں کڈہیں بے گال رومال میں ویڑھے کرن جی کوشش نہ کئی کیس جیکو کچھ چوڑو ہوں ہو بنا کا فیر فار جے لکھی چھڈیند ہو اوہی کارن ہو جو کھیس لویو ویند ہو موہن کلپنا مانک جے ناول ساہ مٹھ میں تے تبصرو کندے لکھو ہی ناول ہک بارود آئے جن جی سندھ کے ضرورت آئے مانک پاکستان کے ٹھہن سندھ کے یہ ظاہر کیا ہے تو دھاڑل جان جوکھے میں وجھی لوٹ جو مال ہتھ کیا ہے 26 جنوری 1982 میں سندھ کے ہن بے باک لیکھک خودکشی کرے چھڑی مانک جی بے باکی بے خوفی جن اج بھی سندھ جی ضرورت ہوجے سندھ جو مانک سندھ کا جسمانی طور جدا تو تھی ویو پر سنس کہانیوں ناول اج بھی نوجوان میں پسند کیا ون تھا دور بدل جی چکیو ہے مانک پنجے لکھن میں سندھ کے کدیں بھی نہ وساروں تو سندھ مانک کے دور گزرن باوجود کیں تھی وسارے سکیں مانک جو ناول ساہ مٹھ میں شروع میں ہتے نہ چھپجی سکیو کیر چھپن تیار ہی نہ ہو وہ کتاب ونی ہندوستان میں چھپیو ان واقعے تے موہن کلپنا لکھیو پاکستان ایک طاقتور ملک ہے پر ان ملک کے ایڈی طاقت کون ہے جو ان کتاب کے دھماکے جو زور سہی سکے ان کرے ہی کتاب پاکستان میں چھپجی نہ تھو سکے ہان ہندوستان میں چھپیو ہے مانک کے بھیٹا پیش کردے نامیارے لیکھک براڈ کاسٹر نصیر مرزا صبح کے ستارے ڈاہ جے عنوان سے لکھو زندگی کے کہیں انتہائی نویکلی گھڑی میں موں پنجے آفس کے لان تے لیٹی مانک کے نالے ارپل تاج بلو جو ہی نظم کاغذ سے اتاریو توں بھی چوواٹے تا موٹے ساتھی آئینہ چور تھیا ہار سنگار فٹا اکس رنگین ہوا جے کے ٹوٹی پیا سارا سارو ماڈان تھی زہر آب ویو عارضی طور صحیح درد بےتاب کیو ڈاڈو بےتاب کیو نظم اتارے کتاب بند کرن جے خیال خان نظم تے پیپر ویٹ رکھی کھیس تیز ہوا میں چھنل پرن سا گڈ اڈامی ونجن کھا بچائن پہ چاہم تڈہ مکھے سارتر جی چیل ہک گال شد سا ذہن تے تری آئی ماں جڈہ لکھندو آیاں تڈہ مایوسی جی جار ماں کا خوبصورتی کے پکڑن جی کوشش کندو آیاں شاید تیز ہوا کے زور تے نظم تا پیپر ویٹ ہٹی ویو ہو موں ڈٹھو منجو کاغذ کتے پرے پرے اڈام دو پے ویو ایں وقت کیڑو نہ تیزی سا فل سپیڈ میں بھرساں لنگھیو ونجے موں سوچو تڈہ اچانک امرتا پریتم موساں کہ سپنے میں ڈائلاگ کرن شروع کرے ڈنو نظم لکھن خدا کے باغ ماں صوف چورائن وانگر ہے موں دل میں چیو صحیح پر بن پنجے کا دوست کے یاد کرے کچھ لکھن کوفے شام جی بازار ماں ابوہ مان جی وچ ماں بیمار قیدی امام زین العابدین یا اگھاڑے پیرے لنگھن وانگر ہے تڈہ اوچتو مکھے لیڈی ڈفرن اسپتال اگیا لنگندے مانک سا پنجی آخری ملاقات یاد آئی ماں تکڑو تکڑو ہلندو گاڑی کھاتے ڈاں
ऐं हू साम्हूं खां कोहनूर सिनेमा वटां नक जे सिद में हलंदो पिया आयो। अड़े माणक, ऐं बेख़्तियार साम्हूं खां ईंदड़ शख़्स खे ॾिसी ओचितो मुंहिंजे चपन ते हुन जो नालो लहर वांगुरु चढ़ी आयो। कोई दोस्त बि हुन सां गॾु हो ऐं ब्रीफ केस ॿिन्ही हथनि में हुआ। वक़्तु छा थियो आहे नसीर? भर सां लंघंदे ओचितो हुन मूंखां टाइम पुछो। ॾाढो ख़ौफ़नाक, ॾाढो ख़तरनाक मूं दिलि में चयो ऐं वाच ॾिसी ॿुधायुमि, पौणा छह शाम जा। शायदि हैदराबाद में माणक जी उहा आख़िरी शाम हुई। उनखां पोइ पंछी गुम थी वियो नीरे उभ में। 1990 खां 8 साल अॻु हू शख़्स माणक हो। पंहिंजे शनाख़्ती कार्ड में, शायदि पासपोर्ट में, 1990 ताईं मिटी जी मुठ बणिजी चुको। ऐं जंहिं मिटी जो हू माणक हो उन में ई रख थी वियो। हुन जो शरीर, हुन जो ॻाल्हियूं, हुन जे वात मां निकितल सभु लफ़्ज़, सभु जुमिला हवा में हवा थी चुका ऐं हुन जो आवाज़ अलूप थी करण खां परे वञी चुको। ऐं लाहासल ऐं लॻातार जुस्तजू करण जे बावजूद माण्हू वीचारो छा आहे, छा आहे वीचारो माण्हू? समुंड जी सितह ते ॻरंदड़ बर्फ़, ॻरंदड़ बर्फ़। ऐं 26 जनवरी 1982 जो सिजु माणक लाइ ॼण उभरियो ई कोन। हूअ पंहिंजे मोहनी बाज़ार वारे घर में ॿिनि पहरनि जो ओचितो ॻाल्हियूं कंदे ख़ामोश थी वियो। ऐं शाम थींदे ई हुनजी वनी विधवा पुट यतीम घर अंगण वीरान थी वियो। ऐं दरो दीवार ते ॼण अज़ली अबदी सनाटो कंहिं पखेड़े छॾियो। 71-72 जो ज़मानो, फुले लिवाह जे किनारे सां प्रभात आर्ट काउंसिल जी ऑफिस हुई। अलास, अॼु उते कढ़ाई गोश्त तिकर कबाब जी मॉडर्न रेस्टोरेंट लबे मेहरान आहे। उते शाम जो चांहि जे कोप ते साईं निसार हुसैनी वटि अदीबनि, शाइरनि, अंडरग्राउंड शागिर्द, अॻवान ऐं फनकारनि जी सभा सजंदी हुई। ऐं उन सभा में मूं अली बाबा, जाम साकी, बेदल मसरूर, शौकत शोरे ऐं माणक खे पहिरियों दफ़ो ॾिठो हो। कंहिं मोकल वारे ॾींहं त मां साईं निसार हुसैनी सां गॾिजी टंडे आगाज उन निढड़े क्वार्टर ताईं बि वियो होसि, जिते माणक ऐं संस साथारी मीर थेबो गॾिजी मसवाड़ ते रहंदा हुआ। उन ॾींहुं माणक मूंखे पंहिंजे घर वांगुरु डिस्टर्ब, टिड़ियल, पखिड़ियल ऐं विखरियल लॻो हो। अंगण में विरांडे खां रधणी जी दरी ताईं ताणियल रसी, रसी ते ऊंधा सिधा चिबा फिडा कपिड़ा, टुआल ऐं जोराब टंगियल, वेहण जी जाइ जे दरवट बाल्टी ऐं छल बेतरतीब अंदाज़ में रखियल, ऊन्हारे जी उस खां पाण बचाइण लाइ वाण बचाइण लाइ खट दीवार जी छांव में उभ खड़ी बीठल, विरांडे जे पिलर सां भॻल बांह वारी कुर्सी ते शेव जो सामान उस में उछलियल, अंदरि कमरे में बि अहिड़ी हालति। उन ॾींहुं साईं निसार, मीर थेबे, माणक अलाए कहिड़नि कहिड़नि मौज़ूअनि ते वेठे कचहरी कई ऐं हर ॻाल्हि खां नातालक थी। मूं जाइ जो जाइज़ो पए वरितो ऐं सोचियो, अच्छा त हवेली जा राज़ ऐं लुढ़ंदड़ नसल जो अॾो लेखक हिन बेतरतीब घर में रहे थो। माणक जी शुरूआती ॻुझे घरेलू ज़िंदगी जी स्टडी करण जो घणो सबबु कॾहिं बि कोन मिलियो हो मूंखे। ज़िंदगी जा जेके पल घणियूं पहर मूं हुनखे ॾिठो ऐं मुशाहिदे हेठां आंदो हो, उन मुताबिक़ हू मूंखे हमेशह इनसिक्योर लॻंदो हो। ॼण हू ग़ैर महफ़ूज़ आहे। पंहिंजे नावल साह मुठमे जे नायक वांगुरु हुनखे बि शक हो त को माण्हू हुनखे फॉलो पियो करे। हू नामालूम शख़्स हुनजे पोयां आहे ऐं हुन सां ॻाल्हाईंदे ओचितो लॻंदो हो त हू ज़िंदा रहण लाइ कंहिं जस्टिफिकेशन जी ॻोल्हा में आहे ऐं उन ॻोल्हा ऐं तलाश में हलंदे हू अॼु केॾो न अॻियां निकिरी चुको आहे। हुन सॼी ज़िंदगी अंडर टून ॻाल्हायो, बहस में ॻाल्हाईंदे हुनजे अंदाज़ में शिद ज़रूरु पैदा थींदी हुई, पर आवाज़ में लाउडेंस, कावड़ या किरोध जो इज़हार हरगिज़ न। ॻाल्हाइण ॿोलाइण में हू अक्सर बहादुरी ऐं ज़रूरतमंदी जो बि मुज़ाहिरो कंदो हो ऐं अहिड़े न बाग़ियाना ॻाल्हियुनि में हुन जूं ॻाल्हियूं अक्सर गंभीर सोच ॾींदड़ ऐं सब्जेक्टिव हूंदियूं हुयूं। ऐं बलवान सग भरियूं कहाणियूं लिखंदड़ माणक शख़्सी ज़िंदगी में हिकु अलॻि माण्हू ऐं ॾिनल शख़्स हो। डपु, शायदि उन ॻाल्हि जो बि त दिलि शकनी न थिए किथे कंहिंजी सस ॻाल्हियुनि मां को ॾुख न पहुचे कंहिंखे।
इजाव न रहसे कें के मोहन के वाच कयो ए डिठो हो हु अक्सर पंजे अंदर सांत गुमनाम रहन पसंद कंदर शख्स हो वडियो महफिलों वडा बयान वडा उम्र जा ब्यूरोक्रेट टाइप अदीब शायद उनके पसंद कोन हुआ उन करे मोहन के वडिन महफिलन वडिन मान जे फेयरवेल्स में कदें भी उथवे कद को डिठो हो बुलडाग मान जे इन समाज में मानक एक योगी जे जिंदगी बसर कदड़ शख्स हो स्टेटस जे लिहाज का हु कतार जे आखिर में बीठल मिडिल क्लास जो परेशान मानू हो ठूठियों पासा हणी बेजमीर मान जे इबो अंबोह में न हुन कदें अग्या वधण जी कोशिश कई ना कर नई कदें का करण पे चाही ये करण की न तरतीब है न मिजाज मानक जे एक खत्म बेपनाह तखलीकी सलाहतन हुजन जे बावजूद हुआ सजी जिंदगी 17 ग्रेड जो ऑफिसर न भणजी सक्यो हा हुन एमएड बीएड में ए ग्रेड जरूर हासिल करे वरता हुआ 1981 जे पिछाड़ी धारे उन्हें ज्यादतियन जे पस मंजर में जडे जफराबासी एक इंटरव्यू में उनखा पुछो त कंखा शिकायत जवाब नहीं कंखा भी न भला नफरत सिर्फ इन देश के वेरी इंसान दुश्मन का सख्त नफरत अथम 27 जनवरी के कोहड़े में वरतल शाम जो नवाब शाह के मोहिनी बाजार में लंघी असी माणक जो पुरसो दियण लाए उनके घर घरवारन जो डस पतो पुछण लाए वाजाए रहा हुआसी तदे माडणी नेमा एक हट वट साइकिलन जा पंचर ठाईंदड़ पोढ़े शख्स डां वधी व्यासी याजीज माणक साहब के घर जो को डस पतो माणक केर माणक जो कहानियों लिखंदो हो आई काल बिन पहरन जो रजा करे वो है हा हा मेमणिन वारो छोरो न जै खुदकशी कई हुई खुदकशी असा सभी दोस्तन के चेहरा पोड़े शख्स के उन ओचते इतला थे सवालिया निशान जो स्टिकर बणजी एक बजे चेहरन ते पिंडोलम वांगुर लड़कन लगा माणक जे उन दुखदायक पुजाणी बाबत धचको रसाईंदड़ उन बुडल खबर के पस मंजर में संसाब कहा जो को ठोस कारण कोई मजबूत सबूत उन वक्त बजाहर तक कंखे भी को पे सुझो पर वफात का 10 दिन अग सही निसार हुसैनी वट पोतल संस आखिरी खत वाके आखिरी खत माऊ जा अंदेशा अनुमान चाहजन तक कढ़ी भी सजन था प्यारा निसार अड़े किस्म जहा खत अग भी लिखी चुको आया वरी एक भेरो यकीन कर चाहें तो गाल दरअसल ही है तो इतने मुख न को वकालत थी हले न को मेडिकल स्टोर तरबियत अड़ी थियल है जो बिन्हीं धंधन में ठगी जका मुखे न थी अचे मां वो जान तो चाहें तो इतने सिंध टिकट बोर्ड में का जाय खाली है मूट एम ए सोशलॉजी एम एड जो डिग्रियो जहनी थक सबब फिलहाल लिखण छे दिनों अथम नसीर जा केड़ा हाल हैं जवाब जो बेचैनी से इंतजार रहो अवहां जो पेंजो मुनीर माणक खत के जवाब जो बेचैनी से इंतजार कदर माणक साई निसार हुसैनी वटा को जोगो जवाब पहुँचने का अगे मायूस थे जिंदगी के विशाल मंजर में गुम थी चुको का आस बवाटे ते बीठल का उम्मीद या तो बागे थी उभरा या जैसे सुबह जो सिज उभरे तो मुझे मुअल अणसाहो वजूद खटते पियल हुए उजर खाही जी बजावरी ले जह कमरे में माणक के निढे भाव असखे आने विहारियो ता पंजे अणसाहे वजूद सा माणक वनी चुको हो खटोले ते उन वक्त माणक जो ज़ईफ बीमार दुखोयल बेवस व लाचार पोढ़ो पी लेटो पियो हो सुरकन हाने आवाज़ ए उबसाही वारी तकलीफ जे करे माणक जे वाले साहब जे गाल ने जवाबन में कई इशारा कई पार कई कामाऊं कई कथाऊं हुयूं सुबह जो हुआ पंज मेडिकल स्टोर ते वियो हो 12 धारे मोटी घर आयो चे आई तबियत ठीक कान थम खट ते लेटी पियो लेटण सा अची पियो उल्टियन में बेआरामी एतरी होस जो डिठो न पे थियो पोए अलाए की आराम अची वियस अलाए की आराम अची वियस माणक के भेटा पेश कंदे निसार हुसैनी लिखे थो अज 26 जनवरी आई आ हा 26 जनवरी
साॻी 26 जनवरी सरद पारे जा जमियल सिंध साहत जे संसार में कोई सुरको उभरे थो लॻे थो खीर थर जे कंहिं उथाई चोटी तां का बर्फ़ानी छिप खिसकी अची हेठाई ते किरी आहे का ॻाल्हि सम्झ में नथी अचे छा थियो छो थियो कीअं थियो अञा त 4-5 ॾिहाड़ा अॻु साणस रूह रचंदियूं कयूं हुअमि हूअ मूं वटि आयो हो ऐं चई वियो हो त वरी जल्दी ईंदुसि पर हू न आयो संस मर्तीअ जो ख़बरनामो आयो वक़्तु ॼमी वियो आहे वक़्तु ठरी वियो आहे वक़्तु मरी वियो आहे माणक न मूओ आहे माणक सिंधी अदब जो बेडपो सघारो ऐं ख़ुदसर लेखक हुन खां 21 साल अॻु अॼोके ॾिहाड़े यानी 26 जनवरी 1982 ते जिस्मानी तरह असां सभिनी खे हालतुनि जे टिवाटे ते छॾे पाण अचानक सफ़र ते संभरी पियो ॼण टाक मंझंदि जो सिज उलही वियो ॿुॾी वियो सिंधु जे हुन पार कंहिं पाताल में उहा हिकु हक़ीक़त आहे पर मां न मञींदो आहियां मां माणक जे मर्तीअ जी हक़ीक़त ते वेसाह न आणे सघियो आहियां मां पंहिंजे मन खे समुझाए न सघियो आहियां उन लाइ त के हक़ीक़तूं हक़ीक़तनि हूंदे बि सपननि जो वेस धारे ईंदियूं आहिनि त के सच ऐं साभियाऊं सच हूंदे बि ख़्वाब भासंदियूं आहिनि माणक नाहे मो माणक नाहे मो माणक पंहिंजे लिखणियुनि जे रूप में हक़ीक़त पसंदि कड़ो अघरो ऐं उघाड़ो सच लिखंदड़ मोट में थुलियूं मतारियूं गारियूं खाईंदड़ लेखक हो काल अॼु सुभाणे बि असां वटि हो आहे ऐं मौजूदु रहंदो हवेली जा राज़ लुढ़ंदड़ नसल रुञ ऐं पड़ाॾा पाताल में बग़ावत साह मुठ में छहनाम कहाणियूं सिंध जा सपूत कलाची जे कुन में माई बख़्तावर ऐं ज़िंदगी हिकु कुन माणक जा उहे नावल कहाणियूं ऐं नाटक सिंधी इतिहास जा अमल ऐं अणमिठ असासा आहिनि ऐं सिंधी साहित जी जदीद ऐं तरक़ी पसंद तहरीक जो बुनियादु माणक सारी सियोगी सत में तमामु घणो इख़्तिलाफ़ी मायूसी ऐं एमरडिटी जे फैलाउ जो मथस मुख्या इल्ज़ाम हुन मायूसी खे फैशन तौरु कॾहिं बि पंहिंजे लिखणियुनि में न टुबियो पर हुनखे पंहिंजी हक़ीक़त पसंदी मुशाहिदे ऐं इभ्यास जे आधार ते कमाल ते पहुचायो माणक माण्हू जी सितह ते गंभीर अबोझे अभम अहिड़ो जहिड़ो ॿारु वक़्त ऐं हालतुनि जे तब्दीलियुनि सां सभाउ ऐं तबियत ते को बि फेरो कोन आंदो उहा ई मासूमियत उहा ई ख़ुदि एतमादी मां गंभीरता छो त हूअ कॾहिं बि पाण खे ज़माने मकान जे पाबंदियुनि जो ग़ुलाम बणाए न सघियो कंवल टिड़ियो हो पर ज़माने जो कोसो वाव खेसि घुमाए न सघियो उहा मुर्क उहा ई महक संस मुख ते उहो ई पंहिंजे सॼणनि ऐं साथियुनि लाइ सिंधु जेॾो अणमियो प्यारु पाबो सिक ऐं सने माणक वीचारनि जे अनहरे आॾो पाण पिसे थो पाण कुछे थो मां माणक मुनीर अहमद मां माणक कीअं थियसि जो सबबु हुन महिल ॿुधाए नथो सघां मुंहिंजे लिखण जी मोट में जेकॾहिं को पढ़ंदड़ कलाकार का थुली मतारी गार ॾेई कढे त बि मां रुॻो मुरकंदुसि छो त उहो संस हक़ मञा थो मुंहिंजी नज़र में अदीब हिकु इंसानु आहे इंसान जो पेचीदा समाजी नातनि में कोल ऐं फैल में तज़ाद मंतकी आहे ऐं अदीब उन खां पाण खे धार रखी नथो सघे पर जेकॾहिं उहो तज़ाद क़ौमी तहरीक नाते सां आहे त पोइ उहो फ़र्क़ु मौके परस्ती ख़ुदि गर्ज़ी ऐं ज़ाती मुफ़ाद खे क़ौमी मुफ़ाद मथां रखणु आहे हा क़ाइर पणो बि उनजो कारण आहे मां लेखक कंहिंखां बि मुतासिरु न आहियां पर लेखकनि जी तख़लीक़ी लिखणियुनि मां मुतासिरु आहियां मुंहिंजी कंहिं सां का बि शिकायत कान्हे अलबत देश द्रोहनि ऐं इंसान दुश्मननि खां नफ़रत अथमि सख़्तु मुंहिंजी ज़िंदगी खे जला बख़्शींदड़ सपनो इंसानी आज़ादी सोच जे इज़हार जी आज़ादी देश जी धरती ते वसंदड़ अबोझ इंसान जी महा जी समाजी इक़्तिसादी तहफ़ुज़ ऐं सलामती जी मुंहिंजी सूंहं जो तस्वर पोहर जे पघर जी ख़ुशबू मेरनि ऐं थिगड़ूं थियल कपिड़नि वारो वजूदु इंसानी ज़िंदगी खे कंहिं बि ठपे हेठि नज़रियाती या अक़ीदनि असूलनि पटांदड़ क़ैद करण ख़िलाफ़ु लॻातार सरगर्मी जिस्मानी तोड़े ज़हनी जाखोड़ सां मुंहिंजी पसंदि जो ख़्याली स्केच ठहे थो
जिंदगी उहा जिंदगी मुझे नज़र में हर किस्म के पाबंदियों का आज़ाद जहनी जिस्मानी चुरपुर समेत मुट देशवासियों को भी सनेह को हा पर कुछ सवाल सोच रहे रखा तो असाज कौमी वजूद जो पैं कौमी सुणप के नाते से जो कुछ थी रो है उन बाबत कदें सोचो अथो जोचो अथो या सोचो था तो जज्बाती थी पर उन बचाव लाए के तदबीरू गजल अमल सुभाने असी पंजे असली कौमी हैसियत में तारीख की वेहक में बाकी रहंदासी असंजा दुश्मन केर हैं दोस्त केर कौमन के जवाल की तारीख ने खुद पंजे तारीख के इब्यास में कढ़ल नतीजा जियापे जो राहू जियापे जो सास आ या न का आस का उम्मीद संदम हिन में हा बटे बवाटे ते बीठल मां या तो बागी थी उभरा या तो जडे सुबह जो सिज उभरे तो मुझो मुगल अणसा वजूद खटते पियल हुए जै एक्सीडेंट में खत्म थी वहां आसे उम्र के बवाटे ते बीठल ही महान लेखक केड़ी वाट तो वठे छवी जनवरी 1982 वाली सुबह जो जडे सिज उभरियो तो उन जन पंजे आस जे कोई लाई कुआरिन भावनाओं के भाकुर में भरे छो संस मुगल अणसाह वजूद खटते पियल हो ओ माणक मुझा मिठा दोस्त जीवन की जी वाट में रुकावटू तो अचन थियं उन करे सफर सटाणो मार्ग मुझल हुए तो मार्ग की माण ताई वेछा वधी वण थी वन था हा उ रुकावटू किथे किथे उन काफिलन के रोको छन पर मानू जो ही मन मुनवरती सच तो अजीब शन सूरन के सांचे में घिड़ी सड़जे दुखने डोलावन के वाटन से वढ़जे कटजे वो रोड़ो पत्थर घड़जे छिलजे अड़ो तो लिसो सुनो पत्थर बंजो पवे जो जीवन के यादन के शोकेस जो शो पीस थो पे माठ थो पवे माणक केतरो न कड़ो सच है यो जो वक्त गुजरण से तुझे अड़े नमूने उसण जो अलमनाक एक्सीडेंट हाँ मुझे जहन की यादगिरन के शोकेस की एक हसीन अमर कलेक्शन बनजी पई है पर रुगो यादू ही तो जीवन ना है बसंती रुत में हु नवा गोच फुटंदा पर सियारे जा सुखी विछड़ी वेल पन वापस न वरंदा सीधो खाल खाल त बेहाल रहंदो आहे भले कोई भी उनके भरण जा हजार हीला करें जमिल वक्त जो ही गर्म यादू तेस ताई मन मार्ग ते मच मचाए जो रहदियो जेस ताई सिंध जो इतिहास बाकी आए जेस ताई उन में माणक जो लिखणियों वटन वांगिया जरकंदियों चमकंदियों रहदियों अज 26 जनवरी आए हा सागी 26 जनवरी सरद पारे जा जमिल सिंधी साहज संस्कार में कोई सुडको उभरे तो लगे तो खीर थर जे कह उतां ही चोटी ता का बर्फानी छिप खिसकी खिसकी अची हेठा ही ते किरी रही आए का गाल समझ में नथी अचे छा छो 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 कें थो वक्त जमी वो है वक्त ठरी वो है वक्त मरी वो है माणक नमो है माणक नमो है माणक जेरो है माणक के भेटा पेश करे नाम्यारे लेखक अनवर पीरजादे लिखियो माणक गालाइंदो घट हो शायद सोचींदो वधीक हो ढो माठिणो बुर्दबार सोलाई से तेश में ईंदड़ मान जे उबतड़ पर पंजो ख्याल वारो पंजी ते अचे तो बस हुन सा बहस करण सोलो न हुंदो हो छाकाण तो हुन जा दलील पुख्ता हुंदा हुआ हुआ अजायो न गालाइंदो हो हर मसले ते पंजे जाती तखलीकी रद अमल जाहिर कंदो हो बेहद हसास मानू जो शायद उन जो जाई मार्शला में लिखल कहानियों आहिन दुडंदड़ बालकनी मां उलर कंदड़ जो ओसियड़ो हु जेको हो सो पंजे कहानी में हो जाती जिंदगी में हु तमाम घनी रवादारी का कम वठंदो हो कसा अजायो सजायो बहस पे न कंदो को जुलह करे विंदो तो उन जो हरु भरु जवाब न दींदो बुद्ध धर्म वारे गैर इन साई शाह करीम बुलड़ी जड़ी साहब पर जड़े कलम खड़ी वेंदो तो कोड़े समाज जा आंडा गूंडा कढ़े बाहर रखंदो हवेलियों हरकत में अची वेंदियों वडेर की
सिंधी कल्चर जो इस्लाम खतरे में पैजी वेंदो ॾिसो संस किताब लुणंदड़ नसल बहादुर एॾो जो ज़ियाई ज़ुल्म ख़िलाफ़ इमारती तहरीक खां बि अॻु अदब जे मुहाज़ ते जेतिरो माणिक विढ़ियो ॿियो नथो सुझे पाकिस्तान जी तारीख़ में ॾहकाउ जे लिहाज़ खां हिकु अयूब वारी मार्शल मशहूरु आहे ऐं ॿी जनरल ज़िया वारी अयूबी मार्शल में ॻोठंदड़ माण्हुनि बोर्ची खाने जे इस्तेमाल जूं छुरियूं ऐं कातियूं ज़मीन में पूरे छॾियो हुयूं पर ज़ियाई मार्शल लुक लंघे वई सियासी मुखालफ़त में फांसी ऐं गोली खां वठी फटकनि ऐं मुंहुं कारो करण जहिड़ियुनि ग़ैर इंसानी सज़ाउनि में हिन मार्शल जो को मुक़ाबिलो कोन्हे अहिड़े दहशत वारे माहौल में इंतिहाई फनकारी सां रियासती दहशतगर्दी ख़िलाफ़ अकेले सिर जंग करणु माणिक जो ई हौसलो हो भुटे खे फाही अची चुकी हुई गढ़ी खुदा बख़्श वारो इलाइक़ो छह महीना घेरे में हो ऐं सिंध में किवल बि न चुरी सघंदी हुई ऐं ख़ासि करे जनरल ज़िया जे इस्लामी सज़ाउनि ख़िलाफ़ को बि लिखी न सघंदो हो ऐं न का अख़बार छापे सघंदी हुई उन वक़्तु माणिक हथनि कपण वारे मौज़ू ते हिकु अमर कहाणी लिखी माणिक सां मुंहिंजी पहिरीं मुलाक़ात रूसी सिफारतखाने जे साफ़ फती नौकिरी दौरान थी उन वक़्तु माणिक कम्युनिस्ट पार्टी में कमु करे हाणे आज़ादु ख़्यालु रहणु लॻो हो उन करे सख़्तु गिर कम्युनिस्ट हुनखे अनारकिस्ट चई नज़रअंदाज़ करण जी कोशिशि कंदा हुआ जंहिंजे हुनखे ज़रो बि परवाह न हूंदी हुई पंहिंजे कहाणियुनि में हू जेको लिखंदो हो उन सां फिक्री इख़्तिलाफ़ु हुन जा दुश्मन बि न करे सघंदा हुआ अलबत्त हुन जे डिक्शन खे हज़म न करे सघंदा हुआ छाकाणि त उन में कड़ी हक़ीक़त पसंदी हुई सेक्स किरायम नशो बहिरुपाई रत जे रिश्तनि जो मादी असरनि हेठि बेमाना थियणु ऐं मज़हब जे साफ़ अछे ग़िलाफ़ हेठां मुमन जे अंदर में वेठल इबलीसनि खे जॾहिं माणिक कढे ॿाहिरि कंदो हो तॾहिं मज़हबी ढोंग ऐं ठगी ते पलजंदड़ समाजी कीआं फतकणु लॻंदा हुआ ऐं उहो माणिक जेको पंहिंजे कहाणी में सचे हक़ जारहाणे अंदाज़ में चवण करे अनारकिस्ट सॾिबो हो सो सिंधी अदबी संगत जे महफ़िल में जॾहिं सिंधी कहाणी वारे मौज़ू ते ॻाल्हाईंदो हो तॾहिं ईअं लॻंदो हो कंहिं यूरोपी या अमेरिकी यूनिवर्सिटी में सिंधी अदब जो प्रोफेसर आहे हिकु बेहद संजीदे फलासफ़र वांगुरु इंसानी समाज जी इंसानी पहलू जो जॾहिं हू छेद करे वेहंदो हो त पोइ वेठण जी हालति उहा हूंदी हुई जो चवंदा हुआ त हुन मौज़ू ते माणिक भरपूर ॻाल्हाए वियो आहे हाणे को नओं मौज़ू ॻोल्हियो माणिक पंहिंजो अंत पाण आंदो छो आंदो चई नथो सघिजे छाकाणि त इन मौज़ूअ ते सिंध में तहक़ीक़ न थी आहे अलामा आया काज़ी जी ज़िंदगी जी पुॼाणी बि ईअं थी छो थी उन ते बि का रिसर्च न थी आहे जेकॾहिं इन्हनि मौज़ूअनि ते कमु करायो वञे त अनोखियूं हक़ीक़तूं साम्हूं अची सघनि थियूं पर असांजे सिंधी समाज में जेॾे वॾे कद जा माण्हू पैदा थियनि था उन्हनि ते रिसर्च एतिरी निढी ऐं मुख़्तसर थिए थी तो संग साह खण सीह जीअण गोशे जा मरण मूसी आओ त पुठीअ तो पंधु करियां नामियारे लेखक माणिक खे भेटा पेश कंदे मुमताज़ महर लिखे थो माणिक जो दुखदायक मौत असांखे कामियो जे दुखदायक कुमहले मौत जी यादि ॾियारे थो जहिड़ी तरह अलबेर कामियो पंहिंजे तौरु फ्रांस जी जदीद तारीख़ हिन सदी जी नुमाइंदगी कई फ्रांसीसी कल्चर जी मुख्या क़ुवत तौरु उभरियो तहिड़ी तरह माणिक हिन दुखी माथिरी यानी सिंध जे नए कल्चर नई ठहंदड़ तारीख़ नई उसरंदड़ सोच जी नुमाइंदगी कई हुन जदीद सिंधी तख़लीकी अदब जे बुनियादनि खे न सिर्फ़ु मज़बूत कयो पर उनजो रुख बि मुतयन कयो कामियो पंहिंजी हयाती में तख़लीकी मैदान में तमामु तेज़ी सां उभरी आलमी शोहरत इख़्तियार कई ऐं वीहीं सदी जी जदीद फ्रांसीसी अदब जे रुख बदिलाइण में नुमाया कमु कयो घणो कुझु करणो हुअसि पर कुमहले मौत खेसि वधीक कुझु करण खां हमेशह लाइ रोके छॾियो उन साॻी कुमहले मौत माणिक खे बि घणो कुझु करण खां हमेशह लाइ रोके छॾियो मौत बरहक़ आहे पर कुमहलो मौत तमामु अणसाईंदड़ चइबो जेको ज़िंदगी मां रहियल खुयल वेसाही ख़तमु करे छॾींदो आहे बकोल सारतर उन मौत जो वाहियातपणो हीअ आहे त ग़ैर इंसान जे ढांचे या इमारत खे डाहे पट थी करे छॾे माणिक जे उन दुखदायक ऐं कुमहले मौत जा ज़िमेवार केरु आहिनि
छा असा उन्हें कारियन बेचारी कुतन के सुणू नथा महसूस नथा करूँ असि उन्हें चेहरे आदम बोए कदड़ कुतन के चंगी रीत सुणू था महसूस करूँ था छाकाण तो वे असाजे एहसाबन ते सवार आहिन कदें बुख बेरोजगारी के रूप में तो कदें पैदा थियल या पैदा कयल बेयकीनी हिरास के रूप में हे बूसटवारो माहौल पैदा कदड़ हे फैश तबकाती समाज है जैमें असा तवा जिंदगी की तलख जायके के चखंदा रहूँ था बेइंसाफी खिलाफ क्रोध कावड़ या एहतजाज के जडें इजहार मिलंदो आहे या जडें आस निराश में मटजी वेंदी आहे तडें पंहिंजी दिल चॿाड़ींदे महसूस थींदी आहे माणक अड़ियन कैफियतन में लंघंदो हो हुआ पंहिंजे अमर लिखणियन में हीअ चताव बार बार ॾींदो रहियो त जज़्बनि खे मरोटियो पियो वञे साह मुठ में आहे अड़े कुछ करियो ईअं हो सदाऊं हणंदो मौत जे वर चढ़ी वियो माणक असांजो तव्हांजो प्यारो माणक जंहिं पंहिंजे अमर लिखण ज़रिए पंहिंजे वक़्त दौर जे नाज़ुक तरीन इंसानी जज़्बनि ऐं अहसासनि खे सुंदर लफ़्ज़नि जो रूप ॾिनो जंहिंजे लिखियल सिट सिट में दर्द बि हो त दबियल एहतजाज पिणु जंहिं हिन ज़िंदगी खे घणो कुझु ॾिनो घणियूं आसूं पंहिंजे मन में रखंदो आहियो उन माणपे जी मोर जे आसिरे में त मन को सणाव वाव लॻे तंहिंखे उन फैश तबकाती समाज हमेशह न गड़काए वरितो हिकु नामुकमिल तख़लीकी ज़िंदगी मुकमल थियण जी तड़प या आरज़ू रखंदड़ ज़िंदगी कुझु नामुकमिल ई रहिजी वई हाणे उहा नामुकमिल ज़िंदगी या ज़िंदगी मुकमिल उन सूरत में नज़र ई अचे त कमहले मौतूं जे मुकमल थियण जा इम्कान ख़तमु करे छॾिया आहिनि उन्हनि मिड़नी ॻाल्हि जे बावजूद हक़ीक़त हीअ आहे त माणक पंहिंजे उन मुख़्तसर तख़लीकी ज़िंदगी जे दौरान तख़लीकार जी हैसियत में जेके कुझु ॾिठो तंहिंखे न सिर्फ़ु संस हयाती में ई मञता मिली बल्कि खेसि जदीद सिंधी अदब जो सरवान करे तस्लीम कयो वियो हो हुन जूं असां वटि छॾियल अमर लिखणियूं ख़ासि करे कहाणी खेत्र में साहित्य जा उहे मयार आहिनि जिन खे अॾो रखी असां सॼे कूड़ी तख़लीक जी परख करे सघूं था वक़्त जे गुज़रण सां माणक जे लिखणियुनि में मौजूदु सचाईअ खे वधीक शिदत सां महसूसु कयो वेंदो संस लिखणियुनि खे वधीक क़दुर जी निगाह सां ॾिठो वेंदो उन्हनि लिखणियुनि जी बहितर तक तौर कई वेंदी तख़लीकी आज़ादी जो प्रचारक लेखक जेको रुजती कुवतन खे बेबाकी सां बेनकाब कंदो रहियो जंहिं कंहिं बि घड़ी कंहिं बि मरहले ते इस्टेब्लिशमेंट सां ठाह न कयो बल्कि विख विख ते इस्टेब्लिशमेंट खे ललकारींदो पंहिंजे धिकार खे ज़ाहिरु कंदो रहियो उहो बाग़ी जज़्बनि वारो लेखक आला इंसानी क़दरनि जी पासदारी कंदड़ लेखक असां सभिनी खे दाइमी ग़म जो दाग ॾेई हमेशह लाइ विछोड़ो करे वियो मुनीर माणक जहिड़ो बाज़मीर बासूल लेखक जॾहिं असां सां गॾु हो तॾहिं हुनजो वजूद असां लाइ हिकु तरह जो ॾढ हो सस तहरीरूं पढ़ी ख़ातिरी थी वेंदी हुई त रोशन ज़मीर न सिर्फ़ु मौजूदा दौरु वक़्त जी निब्ज़ पकिड़े उनखे लफ़्ज़नि ऐं जुमिलनि जी सूरत ॾेई रहियो आहे बल्कि तख़लीक जे फन जा उहे मयार बि क़ाइमु करे रहियो आहे जेके ॿियनि नवनि लिखंदड़नि जी रहबरी करे सघनि था माणक जूं लिखणियूं आला तख़लीक जूं कसवटियूं थी रहंदियूं माणक जे कमहले मौत सां आला तख़लीक जो उहो सिलसिलो पूरो थियो जेको जेकर जारी रहे हा त अञा बि ॾाह ते ॾाव जा आला नमूना पैदा थींदा रहंदा हा उसरंदड़ सिंधी अदब जी बदकिस्मती चइबी जो उहा हिकु अहिड़े महान कहाणीकार नावल निगार नक़ाद खां महरूम थी वई जंहिं जदीद सिंधी अदब ख़सूसन कहाणी सनफ़ खे नओं रूप ॾिनो माणक सिंधी कहाणी कला खे जंहिं मंज़िल ते पहुचायो आहे उहा मंज़िल रहनुमाई कंदड़ रोशनी जा हमेशह चिमकंदी झिरकंदी रहंदी नवनि लिखंदड़नि खे उत्साह ॾियारींदी रहंदी माणक जे अदबी काविशनि खे उन तनाज़र में परखण ऐं परवण जी ज़रूरत आहे माणक सां पूरो इंसाफ़ु तॾहिं थींदो जॾहिं ज़हनी कुशादगी वसी मुताले महिनत सां संस फन ऐं फिकर जो जाइज़ो वरितो वेंदो बहरहाल उहो कमु अदबी जामणनि खां न माणक जी हयाती में थियो न हाणे थियणो आहे हवेली जा राज़ किताब में माणक लिखे थो जंहिं दौर मां असीं गुज़री रहिया आहियूं जॾहिं तारीख़ जे फीथनि खे तारीख़ जे क़ैदनि ऐं इंसान जी तख़लीकी सोच बदिरां उरह ज़ुराई सां पोइते धिकियो पियो वञे उन्हनि हालतुनि में क़ौमी अदब वसीले इज़हार वॾी अहमियत रखे थो
पर जेकॾहिं वधाउ खां कम न वठूं त जंहिं हालतुनि मां असां गुज़री रहिया आहियूं तिन में अदब ठलो अदब पैदा करण ई सभु कुझु न आहे, पर हिकु साह पिसाह खणंदड़, सुरत खणंदड़, सीरत रखंदड़ ऐं सानिह भरियो ज़हन रखंदड़ जी हैसियत सां असां ते ॿियूं बि घणियूं ज़िमेवारियूं पवनि थियूं। उहे ज़िमेवारियूं जेके कंहिं वाड़ियल ऐं ख़ासि तौर नसल कशी जे शिकार थियल सानिह वारनि इंसाननि ते ॿधल क़ौम ते पवनि थियूं। हिन ॾस में अदब जी अहमियत ऐं उन जे किरदार खां इनकार करणु नामुमकिन आहे, छाकाणि त तारीख़ में अहिड़नि हालतुनि हेठि जिन मां असीं गुज़रूं पिया अदब निहायत नुमाया ऐं भरपूर भाङ वरितो आहे। ऐं न रुॻो पाण सुजाॻी या सानिह जेका पंहिंजे ई खल में बंदि थियलु हुजे को नतीजो कढे थी, जेसि ताईं उनखे फिरंदड़ ऐं तारीख़ी घुरिजनि पटांदड़ अमली रूप नथो ॾिजे। अदब या अदीब हिन खां आजो कोन आहे, भला ॿियो कुझु बि न ठलो ज़िक्र त करे सघिजे थो, छाकाणि त अदीब क़ौम जे ज़िमेवार किरदारनि मां हिकु आहे। कंहिं बि क़ौम जे वजूद जे नाते सां गॾु तख़लीक़ी अदब खां इनकार करणु त सचाई खां मुंहुं मोड़णु आहे, पर अखियूं बंदि करणु पिणु जो कुझु वस में आहे ऐं क़ाइदनि कानून जी ज़ंजीरनि में फाथल पर उत्साह सां भरियल ऐं जेरे जाॻंदे अहसास सां टुबटार थियलु। जेकॾहिं इहा ॻाल्हि खुलियल लफ़्ज़नि में चइजे त क़ौमी ॾोह जे अहसास प्यास ते टंगियल नौजवान पंहिंजे ज़ाती क़ौमी ऐं मान वारे जियापे लाइ ओसर ऐं अॻिते वधण लाइ कंहिं न कंहिं शकल में पाण पतोड़ींदा रहनि था। अदब जी तख़लीक़ उन्हनि रवैयनि मां हिकु आहे, ॼण के घाटे कारे ककर में फाथल सिज मां निकितल हिकु तिरवरो जीअरे जाॻंदे पर वकुड़ में आयल फाथल पसाह जे हिकु इंसानी नाते समाजी तौरु क़ौमी वजूद रखंदड़ सांझे ऐं हसास इंसान जी पंहिंजी सुञाणप क़ौमी सुञाणप जी बका लाइ पाण खे जहिड़ो रखण ऐं अॻिते वधण लाइ आकाश सां पाण मिलाइण लाइ दुनिया जे क़ौमनि सां कुल्हो कुल्हे में मिलाइण लाइ अदब ऐं हयाती ॼण को हिकु ॿिए लाइ जनम वरितो आहे। जिते अदब ज़िंदगी मां तख़लीक़ थिए थो उते अदब बि ज़िंदगी खे तख़लीक़ करे थो। असां वटि अॼुकल्ह जेको कुझु माली माहौल जे बावजूद अदब या शाइरी सरजी थी पई उन में वक़्त जे ओलड़े सां गॾु ख़ासि तौरु फारम में केतिरा ई सुठा ऐं कामयाबु तजुर्बा कया विया आहिनि। अदबी लिहाज़ खां असांजे आॾो उन्हनि जी अहमियत आहे जो असीं पंहिंजे फ़नी इज़हार जा केतिरा ई रूप पधरा पिया कयूं। अलबत्त हिन ॾस में लाड़ी जे ख़्याल खां केतिरनि ई अदबी फ़नी इख़्तिलाफ़ी मसलनि मुंहुं कढियो आहे। मिसाल तौरु भाॼो कड़ाइप, फ़रारियत, निराशाई, रुजत पसंदी, अभाम, ज़हनी मुझारा वग़ैरह उनखे लेखकनि में पैदा थियल निराशाई चई सघिजे थो। पर ॿिए सिरे सां ॾिठो वञे त तारीख़ जी सचाई खे पेश कयो वियो आहे, छाकाणि त जंहिं दौर मां असीं गुज़री रहिया आहियूं उन में हिकु बेवस माण्हू हयाती खां बछा करे सघे थो। अलबत्त जेतिरी क़दुरु निराशाई या बे मक़सद जो लाॻापो आहे सा हिकु आम फिज़ा आहे, कारण पधरा आहिनि सभु ॼाणे थो। अॼु जे लेखकनि जो ॾोह इहो आहे त उहे तारीख़ सां सचार आहिनि जॾहिं उनजो अहिड़ो इज़हार कनि था जेको इज़हार असांजी हलंदड़ तारीख़ जो भाङो आहे। हिन हक़ीक़त खां इनकार करणु अखियूं पूरण बराबरि थींदो त समाजी या क़ौमी घोटाले में जेकॾहिं मुसबत सघारी न आहे त ज़ात जो बुहरान हिकु मनफ़ी नतीजो थिए थो। उहा निराशाई जी फिज़ा हूंदे बि ईअं चवणु कोन जुगाए, छाकाणि त अदीब जो ज़हनी मयार आम माण्हू जे ज़हनी मयार खां पुख़्तो हूंदो आहे। मायूसी लेखकनि जे ज़हननि ते कॾहिं कॾहिं त घड़ी खणण लाइ ईंदी बि आहे, जीअं शाह जे मन ते कॾहिं कॾहिं हींअड़ा नथो वणी मूं। बसि निराशाई मायूसी लिख जे मन ते धरणो मारे वेही न रहे, उहा मायूसी बि सूंहे जेका उमे जे आसिरे में हूंदी आहे। मुंहिंजे लिख रे ॾिनल हिन लफ़्ज़नि ताईं राय मुंहिंजी नज़र में अॼु जे सचार लेखक लाइ आहे। किन खां रुॻो इनकसारी सां इहो सुवाल आहे त इनकलाब जे बुनियादी घुरिजनि पटांदड़ ॿिनि लफ़्ज़नि में ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव हालतुनि छा कयो आहे। मान सां लाॻापे जा केतिरा ई रूप आहिनि, घुरिजनि पटांदड़ उन्हनि मंझां उत्साह पैदा करण लाइ छा कयो आहे।
हाणे फर्ज़ कयूं त रुगो लेखक जो मामिलो आहे त थलो इल्ज़ाम हणंदड़नि हथ ठोकियुनि बुज़ुर्गनि ऐं पंहिंजे तजुर्बे जी लॿाड़ूं हणंदड़ लेखकनि कहिड़ियूं मुसबत ऐं तमीरूं विखूं खयूं आहिनि। ॿधी या तनज़ीमी ॾस में मिणी खे हिकु हंधि गॾु करण लाइ हीउ कंहिंजो फर्ज़ी सुवालु न आहे पर तारीख़ जो सुवालु आहे। इन्हीअ ते ई नामियारे लेखक कहाणीकार माणक जी यादि में पेश कयल अॼोके प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पुॼे थो। पंहिंजे मेज़बान हबीब लगारी खे इन्ही दुआ सां ॾींदा इजाज़त। वसे भिट तुंहिंजी भलारा सदा सदा देस परदेस सारा वसन। कॾहिं सिंध सिंध जी न मेरी थिए कॾहिं मोड़ तुंहिंजा न मुरझाइजनि। दुनिया जा सिंधियो हिक मुठ थी सिंध बचायो। सिंध जो कौमी आवाज रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन। रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन पांजी नशरियात में सिंध जी सियासत समाज इक्तिसादियात तारीख कौमी उमंगुन अखलाकियात मुतलिक सिंध जी हकीकी तर्जमानी कंदे प्रोग्रामन के असरायतो बनाने लाए सिंध जे घण घुरन ऐं धरतीअ सां प्यार कंदड़ अदीबन दानिश्वरन सहाफ़िन उस्तादन वकीलन ऐं हर तबके जे मानवारन सजणन खे सिंध में शौरी इनकलाब लाइ सहकार जो सॾु ॾियूं था। अचो त गॾिजी सूफ़िन ऐं संतन वारी सिंध जो ओज हिक मुठ थी वरी वापसि आणण वारे सफ़र जा साथारी बणिजऊं। एक नए सुबह जी शुरुआत जो पड़ाडो घर घर गोठ गोठ ऐं शहर शहर ताई पहुंचायो। शाल सिंध आबाद ऐं खुशहाल थिए। सिंधी मानू सुखियो ऐं सतावो थिए।